उसकी शराब बनती थी। जैसे किसी को श्वास की बीमारी, किसी को बुखार आ गया हो, कोई जैसे और भी कई बीमारियां होती थी, तो उसमें इसका प्रयोग होता था। अब भाई धीरे धीरे लोगों ने इसको नशे के तौर पे लेना चालू कर दिया। देखो, आप दवाई भी आप हद से ज्यादा लोगे तो वो हानिकारक है। बटुक भैरव तो वो क्या, बच्चे के स्वरूप में कि भाई खांसी या बुखार, ऐसा अपन जैसे अपने प्रभु जगन्नाथ बीमार पड़ते हैं, तो ऐसे ही बटुक भैरव भी बीमार पड़े, तो उनको मदरा का पान कराया।